क्या तुम्हारे कानों में भी कभी कभी ऐसी आवाज आती है? लेकिन साला ये आवाज है किसकी और आती कहाँ से? तो देखो यार, इसे टिनाइटस बोलते हैं। अब टिटनेस मत समझ लेना, टिनाइटस। ठीक है। तो अब देखो, जब भी कोई आवाज आती है तो कान उस आवाज को इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट कर देता है ताकि वो आवाज अपने दिमाग चर्चा तक पहुंच सके। आवाज को इलेक्ट्रिकल सिग्नल में बदलने का काम जो करता है, अपने कान का एक बहुत जरूरी पार्ट कोकिला बेन नहीं कोकिलिया काम आता है, जिसके अंदर छोटे छोटे ढेर सारे सेल्स होते हैं जो आवाज के हिसाब से वाइब्रेट होकर उसे इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट कर देते हैं, जिससे ये सिग्नल्स दिमाग चर्चा तक पहुंचते हैं और हमें आवाजें आती हैं। लेकिन कई बार क्या होता है, ज्यादा समय तक एक ही आवाज तेज तेज आने पर ये छोटे छोटे नन्हे मुन्ने सेल्स डैमेज हो जाते हैं और ठीक से सिग्नल ना जनरेट होने के कारण दिमाग चाचा को कोई भी आवाज समझ नहीं आती है और अपने कानों में गूंजने लगती है यही वाली आवाज। बाकी लाइक एंड सब्सक्राइब करके वीडियो को शेयर जरूर कर देना। ओके।